हाय गाइस, तो स्वागत है आपके फिर से नया वीडियो में। आज के वीडियो में हम सबके सीखे वाला छी कि टिकटॉक पर अभी मतलब अहाँ सब देखे तो कते वीडियो में मतलब हमर देखे तो वो वीडियो में या कॉपीराइट मतलब साउंड के ऑप्शन पर कटिस दिखाया अहाँ सबके ई वाला मतलब चल अबे ठीक है। बहुते के वीडियो पर चल अबे तो कथी करे वीडियो के डिलीटे करे पड़े या कि अहाँ सब वीडियो के मतलब फेर से अपलोड करे छी ठीक है डिलीट करके। तो आई के वीडियो में हम सबके सिखाब कि अहाँ सबके अगर मतलब वीडियो में बहुते लाइक चला है और बाद अहाँ सबके वीडियो पर कॉपीराइट चला है मतलब गाना बंद हो गए मतलब तो अहाँ सब केना कोई गाना के चेंज कर सके चाहे अगर अहाँ सब वह गाना रखे ला चाहे सेहो कर सके ठीक है। तो चलो हम अहाँ सबके आई वह सीखे वाला छी केना अहाँ सब टिकटॉक वीडियो में जो साउंड हो तक केना अहाँ सब चेंज कर सके। चलो वीडियो के आगे बढ़े वीडियो स्टार्ट कर पहले अगर अहाँ सब चैनल पर नया छलिए और चैनल के सब्सक्राइब करके ऑल के प्रेस कर देवे। तो चलो वीडियो स्टार्ट कर दी। मोबाइल स्क्रीन पर चले लिए मोबाइल स्क्रीन पर आवे के बाद अब अहाँ सबके कथी करके सिंपल से अहाँ सबके अपन टिकटॉक एप्लीकेशन ओपन करके टिकटॉक एप्लीकेशन ओपन करे के बाद अहाँ सबके वीडियो अपन चूज कर लेके कि अहाँ के वीडियो कौन वीडियो में एहन ये देखे तो में साउंड के ऑप्शन पर कट्टी से आले से अहाँ सबके कौन वीडियो है ठीक है। अगर अहाँ सब कोनो लिपसिंग वाला वीडियो अगर केने छी तो वही लगी अहाँ सबके नेक्स्ट वीडियो हम बना देवे अगर अहाँ सबके चाहिए तब केना के अहाँ सब लिपसिंग वाला गाना पर अहाँ सब सेम गाना केना के अहाँ सब धर सकी ठीक है। वही के लगी अहाँ सबके कमेंट करे पड़ले कि हाँ अहाँ सबके चाहिए तब ई में अहाँ सब देखे कि हम एगो फोटो वाला वीडियो अपलोड करने छलिए जिसमें साउंड पर कॉपीराइट चला ले देखे प्ले करबे साउंड प्ले नहीं हुए ठीक है मतलब साउंड नहीं बजे ठीक है। देखे लगभग 2 से लाइक है वीडियो पर ठीक है। तो अहाँ सब देखे तो आब एक केना के ठीक कर दे ठीक है। तो अभी टिकटॉक में एगो अपडेट आयल है कथी अपडेट आयल है कि अहाँ सब कथी कर सके कि वीडियो के जते भी मतलब जते में भी कॉपीराइट आयल है से अहाँ सब रिमूव कर सके ठीक है। तो चलो यार सबसे पहले अहाँ सबके कथी करे वाला वीडियो सिलेक्ट कर लेके जिसमें कॉपीराइट लगा है सॉन्ग में वही वीडियो पर क्लिक करे के बाद प्ले करे के बाद नीचा में सब देखे साउंड रिमूव के ऑप्शन व्यू आई पर क्लिक करोगे ठीक है। आई पर क्लिक करबे ओकर बाद अहाँ सब देखिए अहाँ सबके गाड़ी कुछ इंटरफेस है साउंड रिमूव के ऑप्शन ठीक है। तो अहाँ सबके कथी करके ज़्यादा जे अहाँ सबके गाना चले से प्ले करबे तो ये बजते ठीक है। देखिए बाकी सब तो देख लिए वो वीडियो एला मतलब वो गाना एला बजे ठीक है। तो आप एक चेंज करेला कथी करे पड़त अहाँ सबके चेंज साउंड के ऑप्शन है ये नीचा में देने आई पर क्लिक करोगे ठीक है। आई पर क्लिक करने के बाद कुछ लोड लेते लोड लेके बाद अहाँ सबके गाड़ी कुछ एहन इंटरफेस चला अहाँ सब देखिए हम अहाँ सबके दिखा दी तो कुछ लोड ले लेते और बाद अहाँ सबके गाड़ी कुछ एहन इंटरफेस चलेते ठीक है। तो अहाँ सबके साइड में अहाँ सब साउंड के ऑप्शन देखे आई पर क्लिक करके आई पर क्लिक करने के बाद अहाँ सबके जे साउंड अहाँ सबके अच्छा लगे से अहाँ सबके डाल के तो हम कॉपीराइट द्वारा साउंड के ऑफ कर देने से ठीक है। ओकर बाद अहाँ सबके कथी करके जे साउंड अहाँ सबके अच्छा लगे देखियो ई साउंड हम देने छे चलो ई वाला साउंड हम धो दी ठीक है दोस्ती वाला। ओकर बाद अहाँ सबके सिलेक्ट करके बैक जाके ओकर बाद पोस्ट के ऑप्शन नजर आवे तो पर क्लिक कर देखे एहि पर क्लिक करे के बाद अहाँ सबके कथी हैत कि वो वीडियो है पोस्ट में चल जेते ठीक है। ये देखियो ये वीडियो है अभी पोस्टिंग में होए कनी खाल बाद जे साउंड के ऑप्शन है से हट जेते ठीक है ऑटोमेटिक ये हट जेते ओकर बाद ओहि पर जे गाना अहाँ देलिए नया गाना से पर रहते ठीक है। तो चलो हम कनी वेट कर ली ओकर बाद अहाँ सबके देखा दी ठीक है। ये देखे वीडियो प्ले करबे तो ये देखे सकते अपडेटिंग हुए अभी वीडियो के वेट न्यू साउंड ये ऑप्शन नहीं तो ये देखे भऽ गेलै। आब एक बैक करके हम प्ले करके अहाँ सबके रिफ्रेश करके आईडी के ओकर बाद हमरा सबके सुना दी ये देखे ये सेट ये साउंड के ऑप्शन ये हटि गेलै देखे कटिस वाला साउंड के ऑप्शन अबै छलै आप प्ले करबे तो देखियो हाँ याद है वो दोस्ती का हर मजा। तो ये देखो साउंड एना के सब चेंज कर अगर अहाँ सबके लिपसिंग अगर केने छी ओहि में साउंड में कॉपीराइट चलाल तो अहाँ सब केना के ओकरा रिमूव कर सकै मतलब केना के अहाँ सब सेम राख सकै वही के वीडियो चाहिए तो अहाँ सब कमेंट कर सकती। तो अहाँ सबके वीडियो बहुत अच्छा लागल तो वीडियो अच्छा लगले वीडियो के लाइक कर देवे वही के साथ साथ अगर अहाँ सब चैनल पर नया छे चैनल के सब्सक्राइब को कॉल कर प्रेस कर देवे। तो चलो मिले आपके फिर से नया वीडियो में तब तक जय नेपाल जय मधेश बाय बाय।